हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? ठीक ठाक खैरियत से हैं। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये बकरे को घास वगैरह ला के डाला है, इसके पाँव में ना आए इसलिए ऊपर कर देते हैं। ये देखिए घास, ये माशाल्लाह से रज के खा लेगा। माशाल्लाह से बकरा चेक करें, इसके सींग चेक करें, छोटी छोटी सींगी है, बड़े ज़बरदस्त सींग है। ये बकरा, ये आटे वाला पानी इसको देते हैं, ये रज के पी लेता है। ये दूसरी बाल्टी बनाई है। ये देखें दोस्तों, ये मुर्गी बिठाई थी माशाल्लाह अंडों पे। ये 5 अंडे हैं, 1 2 3 4 5 अंडे हैं। अभी मुर्गी बाहर फिर रही है। ये है बड़ी मुर्गी जो अंडों पे बिठाई है, ये वाली। इसकी पूंछ निकल गई थी। ये मुर्गी अंडों पे बिठाई है, ये चेक करें। ये मुर्गा है और ये भी मुर्गी है, पट्टी है। ये इसने दूसरी तीसरी दफ़ा अंडे देने हैं। छोटी पट्टी है, ये भी पिछली दफ़ा अंडों पे बिठाई थी। बाप को कबूतरों का शौक़ करवाते हैं। असील मुर्गे, मिश्री मुर्गियों का शौक़ करवाता है। ये एक जोड़ा गोल्डन मिश्री का, ये चेक करें। ये मिश्री मुर्गा है और मिश्री मुर्गी है। ये एक जोड़ा इधर रखा हुआ है क्योंकि वो बाहर जाकर लड़ते हैं फिर आपस में असील के साथ। ये मुर्गा मारता है ना असील को, इसलिए इसे इधर रखा हुआ। कबूतर दिखाते हैं, ये कबूतर हैं। ये मादी पकड़ी थी जौनसरी, लाल जौनसरी, और ये नर पुराना है, इसका एक पाँव नहीं है। बड़ी अच्छी परवाज़ है इसकी, बड़ा प्यारा उड़ता है ये चेक करें। ये जोड़ा है, बड़ी अच्छी परवाज़ है इसकी, बहुत प्यारा ये उड़ता है। अब आपके बड़ों मुर्गों कबूतरों का शौक़ करवाते हैं। ये माशाल्लाह से बड़े कबूतर हैं, ये चेक करें। ये बच्चा देखें, चौवा ले रहा है वहाँ। एक बच्चा मर गया था क्योंकि वो बारिशें हुई थी और उसको सर्दी लग गई। बाहर चला, हवा ठंडी थी और सर्दी लग गई। ये दोनों बच्चे हैं, ये भी बच्चा है। ये 3 बच्चे हैं इस मादी के, ये जो ईंटों पे बैठी है। और अब इसके साथ ये जोड़ा लगा है। अब इन्होंने अंडे देने हैं। ये इसने अंडे दिए हुए हैं। ये पीली आपकी मादी है, इसने अंडे दिए हुए हैं। इसके साथ ये नर, एक ये है कबूतर, ये जौनसिरा इस मादी का बेटा, और बाकी कबूतर एक पकड़ा था कबूतर ये बारिश में, ये बेटा जाते हैं। ये इसका बच्चा है, ये रेड है, इसको फिर अंडे दे दिए इसने। ये मुर्गियाँ असील मुर्गी, असील मिश्री का क्रॉस है ये। ये मुर्गा है, बड़ा मुर्गा, इधर अलग छोड़ा हुआ है। ये लड़ते हैं आपस में बहुत ज़्यादा, तो इसलिए अलग छोड़ दिया। ये मुर्गा है, ये रेड वाला असील मिश्री मिक्स क्रॉस है ये। इधर हमारे जावा हैं, आपको भी नज़र नहीं आएंगे। इनका शौक़ आपको
बाद में कराएं। अगर 100 व्यूज़ और 100 लाइक आया ना तो फिर इनका जावा का शो करवाएंगे आपको। ये पाँच मुर्गी हैं सील मिश्री क्रास में, 6 हैं, ये 6 हैं टोटल। वो मादी अभी अंडों पे जाके बैठेगी। ये मादी है जो जिसने अंडे दिए हैं, ये मादी, इसने ये 5 अंडे दिए हैं। ये हमारे ऑस्ट्रेलियन चिड़िया हैं, ये परिंदे हैं। ये देखो एक जोड़ा, ये तो 2 ही रखे हैं। 2 ही हैं। ये देखे पिंजरे के अंदर नज़र नहीं आएगा सही तरह आपको। ये जोड़ा ऊपर जाके बैठ गया, ये चेक, ये जोड़ा ऊपर जाके बैठा है। अभी इन्होंने अंडे बच्चे नहीं दिए, ये जब अंडे बच्चे करेंगे तो फिर आपको बताएंगे। ये मेरा बेटा ऊपर आ गया। ओए बहाज बहाज, ये भी बच्चा है एक असील का। ये असील मुर्गा है। ये पिंजरा बनाया था, इसकी छत अभी डालनी है कबूतरों के लिए, और वो छाँव के लिए अंदर जगह बनाई है। मुर्गियाँ डाल दी हैं अभी। ये कबूतरों का खुला है इधर। और आपको एक और बात बताऊं, ये सामने एक जाल बना है कबूतरों का। ये इधर ये जाल बनाया कबूतरों का, ये हमारे घर के पास ही है बिल्कुल। ये जाल एक कबूतरों का जाल बना। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अगर 100 व्यूज़ और 100 लाइक आए, आपकी मोहब्बत हुई तो फिर इंशाल्लाह आगे आपको दिखाएंगे जावा की प्रोग्रेस, जावा के कितने जोड़े हैं और कितने बचे हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके, अल्लाह हाफिज़।